अभी जो स्क्रीन पे इस शख्स की मैं देख पा रही हूँ, इसका नाम हरजिंदर सिंह है। अभी इसे 45 साल की जेल हुई है यूएसए में। एक ट्रक ड्राइवर था और हाईवे पे फास्ट यू टर्न ले रहा था और पीछे से एक गाड़ी आती है, उसके ट्रक में लग जाती है। उन लोगों में बताया जा रहा है कि 5 लोग बैठे थे, 3 लोग की सडन डेथ हो जाती है, 2 लोग घायल हैं। हरजिंदर सिंह इलीगल डॉक्यूमेंट से वर्क कर रहा था यूएसए में और इस वजह से और 3 लोगों की डेथ की वजह से उसे 110 साल की सजा मिली थी, लेकिन कुछ लोगों के हिसाब से उसको 45 साल की ही सजा मिली। हरजिंदर की एज 28 साल है और उसे 45 साल की सजा मिली। लगभग उसको 73 साल सिर्फ जेल में बिताना है। इसमें हरजिंदर की गलती है या कार वाले की गलती है? मुझे कमेंट बॉक्स में बताओ।